दोस्तों, अक्सर औकात हमारे ईयरफोन के एक ईयरबड में आवाज आती है और एक में नहीं आती और हम लोग समझते हैं कि हमारे ईयरफोन खराब हो गए हैं। तो ऐसा सोचना भी नहीं है, क्योंकि आप अपने ईयरपॉड्स को ठीक कर सकते हैं, वह भी सिर्फ एक सेटिंग को ऑन करके। हर मोबाइल फोन कंपनी अपने फोन में एक सीक्रेट सेटिंग देती है। अगर आप इसे ऑन कर लेते हैं तो आपके ईयरबड्स कभी खराब नहीं होंगे। इस सेटिंग को ऑन करने के लिए अपने मोबाइल की सेटिंग में आ जाना है। थोड़ा सा नीचे आकर हीयरिंग एनहांसमेंट पर क्लिक करें। यहाँ आपको लेफ्ट राइट साउंड बैलेंस मिलेगा। इसको अपने सेंटर में सेट कर देना है। इसके बाद आपके लेफ्ट राइट साउंड का प्रॉब्लम नहीं आएगा और आपका ईयरबड कभी खराब नहीं होगा। सेटिंग बड़े काम की है। अपने 3 दोस्तों को शेयर करके मुझे फॉलो कर दें।